तो यार और मेरे भाई लोग यार क्या ही हाल चाल। तो गाइस यार तुम्हारा भाई यहाँ पे एक और मज़ेदार वीडियो लेके आ चुका है। एंड गाइस यार जो आज की वीडियो वो एक सॉल्यूशन पे होने वाली है जो गाइस यार बहुत बंदों को दिक्कत दे रही है। तो गाइस यार यहाँ पे जो भी बंदा आया थंबनेल देख के आया होगा। तो गाइस यार यहाँ पे हम लोग बात करने वाले कि गाइस यार यहाँ पे बहुत बंदों के TDM डेथ मैच में। एंड गाइस TDM बात करते तो गाइस यार यहाँ पे उनके गन साउंड नहीं आ रहा, एनिमीज का भी गन साउंड नहीं आ रहा, एंड खुद का भी जो मतलब स्कारल एंड AKM जो गन हमारी हो गई है उनका भी गन साउंड नहीं आ रहा। तो गाइस यार यहाँ पे देखो यार वीडियो को स्टार्ट करते विदाउट टाइम वेस्ट किए, ठीक है। अगर वीडियो जरा सी भी अगर आपके पास हेल्पफुल लगे आपको ये वीडियो और आपको वीडियो जरा सी भी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। तो देख सकते हो यार यहाँ पे आपको सिंपली TDM मैच में मैं आपको यार यहाँ पे बताने आ चुका हूँ कि आपको किस तरह सॉल्व करना है। तो गाइस यार यहाँ पे हम तो फर्स्ट टिप्स की तरफ चलते। तो गाइस यार यहाँ पे ये वाली ट्रिक से अगर आप करते हो तो गाइस यार यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ। आपको साइड में आपको देख सकते हो राइट साइड में रिपोर्ट का ऑप्शन दिखता है। हर एक बंदे को पता होगा ऊपर की साइड रिपोर्ट का ऑप्शन दिखता है TDM में, ठीक है। आपको राइट साइड में देख लेना ऊपर की साइड, ठीक है, जो अपना मैप रहता है यहाँ पे आपको रिपोर्ट लिखा हुआ दिख जाएगा। तो सिंपली आप जैसे क्लिक करोगे इस पर तो आपको यहाँ पे बग्स, ओल्ड कैरेक्टर मूवमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो आपको अगर कैरेक्टर मूवमेंट भी धीरे हो जाता है तो आप यहाँ से आराम से कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर आपका गन साउंड का जो भी दिक्कत आता है तो यहाँ पे देख सकते हो ऑडियो एरर, ठीक है। आपको ऑडियो एरर पे टिक करके सबमिट कर देना, ठीक है। जिससे क्या होगा आपका 2-3 दिन के अंदर आपका जो गेम का जो साउंड होगा ना यार वो ठीक ठाक कर देंगे, ठीक है। एंड गाइस यार ऐसी दिक्कत नहीं है गाइस यार, बहुत बग्स है यार 1.7 के अपडेट में, ठीक है। एंड यार आप सबको पता होगा रेंगल में भी अगर आप खेल रहे हो तो गाइस यार यहाँ पे बहुत मतलब अगर बंदा भी अगर स्प्रे दे रहा है ना आपके ऊपर तो आपका लग रहा है कि गाइस यार सिंगल शॉट आ रहे हैं। तो गाइस यार बहुत सारे बग्स है भाई, पूछो मत यार, क्या ही कर सकते हैं भाई यार। BGMI वाले पता नहीं कब सोल्व कर देंगे। अगर यार यहाँ पे हम लोग बात करें यार टॉपिक के बारे में तो गाइस यार जिन भी बंदों के यहाँ पे TDM में या इरेंगल में यार गन साउंड का यहाँ पे बहुत दिक्कत हो रहा है तो सिंपली आपको ऑडियो एरर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे रिपोर्ट कर देना। अगर आपके कोई अदरवाइज अगर आप अच्छी इंग्लिश यार लिख सको तो सिंपली यार आपको यार इंग्लिश में भी अच्छा खासा गूगल से ट्रांसलेट कर लेना भाई। अगर आपको ऑडियो ज़्यादा दिक्कत आ रही है, अगर 2-3 दिन में दिक्कत मतलब सोल्व नहीं हो रहा तो आपको सिंपली यार उनको लिख के यहाँ पे कॉपी कर देना, ठीक है। एंड यार कुछ अच्छा सा इंग्लिश में लिख के उनको सेंड कर देना, ठीक है। तो यार वो अगर आपका रीड कर लेते हैं तो आपका प्रॉब्लम जरूर सॉल्व कर देंगे, ठीक है। अगर आपका ऐसे भी सॉल्व नहीं होता तो गाइस यार आपको मैं एक और यहाँ पे ट्रिक बताने वाला हूँ क्योंकि गाइस यार इससे ज़्यादा कोई भी ज़्यादा गाइस यार देख सकते हो हम यहाँ पे आपको बेसिक्स में आ जाना है। यहाँ पे आपको लॉगआउट करके बैक चले जाना जो अपना लॉगिन मतलब यहाँ पे रहता है, ठीक है। तो आप जैसे यहाँ पे इस पेज पे आते हो तो आपको यहाँ पे राइट साइड में रिपेयर का ऑप्शन दिख जाता है गाइस यार। यहाँ पे आपको सिंपली रिपेयर पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे जितने भी मैप दिख रहे हैं ना, अगर आपको यार किसी में भी मतलब यहाँ पे अगर लिविक मैप में, इरेंगल, यहाँ पे डेथ मैच किसी में भी अगर आपकी दिक्कत आ रही है ना गन साउंड की, ठीक है, तो सिंपली आपको वो सारे चॉइस मतलब यहाँ पे टैप कर लें। देख सकते हो यहाँ पे मैंने TDM वेयर हाउस को मतलब टैप कर लिया है। जिन पे मेरे मतलब जो गन साउंड कम आते हैं जो भी हो ना यार यहाँ पे मैं सारे सिलेक्ट कर लेता हूँ एक बार आपको बताने के लिए, ठीक है। एंड यार मेरे यार ये वाली दिक्कत मेरी भी बहुत होती है। मेरा तो यार रिपोर्ट करने के बाद भी यार ये दिक्कत होती है क्योंकि यार बहुत मतलब आपका मतलब यार किन्हीं बंदों का क्या होगा परमानेंटली यहाँ पे रहता है ना, तो उन बंदों के लिए ये मैं चीज़ बता रहा हूँ। एंड यार बहुत बंदे यार सोच रहे हो कि यार हमारे यहाँ पे मतलब हम लोग 3-4 TDM खेलते हैं, 3 में से हमारा एक TDM में यार गन साउंड नहीं आता। तो भाई यार ये ग्लिच आपके नहीं है, ये ग्लिच सब में चल रहा है, ठीक है। आपका ऐसा मोबाइल नहीं है कि भाई आपका आईफोन है वो भी है, तो भाई आप में नहीं, लो एंड डिवाइस से हाई एंड डिवाइस सब में ये वाला चल रहा है, ठीक है, गन साउंड वाला प्रॉब्लम। तो भाई यार ये आप कितना भी रिपोर्ट करो तो वो कुछ नहीं हुआ। लेकिन किसी बंदे के ऐसा हो रहा है कि यार हर मैच में यार यहाँ पे उसका गन साउंड आ ही नहीं रहा है। एंड यार जो 5 में से यार यहाँ पे 3 मैच यार उसके यहाँ पे मतलब यहाँ पे गन साउंड 0-0 बता रहा है, बिल्कुल भी नहीं आ रहा। तो यार उसके यार ये वाला रिपोर्ट करता है तो यार उसका जो BGMI वाला है तो कुछ ना कुछ उसका सॉल्यूशन जरूर करेगा एंड आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व भी जरूर करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना आपको जितने भी यहाँ पे टिक करने हैं यार, जैसे आप टिक करके यार उसको यहाँ पे रिपोर्ट करोगे तो यार आपको यार ध्यान रखना, रिपोर्ट जैसे करोगे तो सिंपली आपको क्या करना है यार यहाँ पे आपका बैग गेम के आपको बैग डालेगा। मैं तो क्या अंदर आया हूँ ना गेम के, वो तो मैं आपको बताने के लिए उधर लेके गया, ठीक है। तो आपको गेम के बैग डालेगा पूरा का पूरा मतलब आपको बाहर निकाल देगा एंड 3 MB का अपडेट मांगेगा एंड उसके बाद आप गेम के अंदर आओगे तो आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा 2-3 दिन के अंदर। तो इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में।